गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। कैसे हो आप सब? अच्छे हो? तो आज हम सीखेंगे वोबल ए। वोबल ए से हमको जितने भी वर्ड बने हुए हैं कैसे हम उसको पढ़ेंगे। ओके, तो सबसे पहले हम देखेंगे ए। ए को क्या हम ए का साउंड हमेशा होता है ए। क्या होता है? ए। ठीक है, ये चीज़ आप हमेशा याद रखना कि ए का साउंड हमेशा ए निकलता है ए। जैसे अभी क्या है? ए बी। बी का साउंड बा। बा। जैसे कि मैंने पहले आपको बताया था फोनिक वर्ड में, फोनिक साउंड में बी बा होता है। बी बा। ए ब। ए ब। एब। ओके, क्या हो जाएगा? एब। ए डी। डी डा होता है और ए ड एड। ए जी। जी का साउंड ग। ए का तो आपको पता है ए जी एग। ए एम एम। ए एन एन। ए पी एप। ए टी एट। ओके, तो जैसे कि आप सबको पता है कि सारे जितने भी अल्फ़ाबेट होते हैं उनके साउंड अलग अलग होते हैं। ओके, तो सी का साउंड क्या था? ए एप्पल। बी बा बॉल। सी का होता है ना। सी का कैट, यानी सी और ए बी क्या था? ए बी ऐप। ए बी ऐप, तो सी ए बी कैब। सी का साउंड क। एब कैब। सी ए बी कैब। एफ ए बी एफा। एफ का साउंड क्या था? एफा फिश। एफ का साउंड फा। एफ ए बी फैब। टी ए बी। टी का साउंड क्या था? टी टा। टा था ना, तो टी ए बी टैब। डी ए बी डैब। एल ए बी लैब। तो ए का साउंड हमेशा ए होता है। ओके, अभी इसी तरह ए डी एड, तो सब में हमने ए डी ए डी ए डी ए डी ए डी यानी सबके साथ ऐड है। ओके, तो डी ए डी डैड। एस ए डी सैड। एल ए डी वेरी गुड, एल ए डी लैड। एच ए डी हैड। एम ए डी मैड। ओके, ए जी एग। ए जी एग, क्योंकि जी का साउंड ग होता है और ए का साउंड एग। एग, तो बी ए, इसमें सब में आप देखोगे ए जी ए जी ए जी ए जी ए जी सब में है, तो एग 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 एग। ओके, तो बी ए जी बी बा एग बैग। बी ए जी बैग। एल एल का साउंड ल होता है एग। एल ए जी लैग। लेग नहीं लैग। ओके, टी ए जी टैग। आर ए जी रैग। जी ए जी गैग। ओके, अभी क्या है? ए एम एम। क्या होता है? ए एम एम। ए का साउंड ए, एम का साउंड म। ए एम एम, अब सभी में आप देखोगे एम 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 सब में है। ओके, तो जे का साउंड क्या होता है? जे जा जग। जे जा जग था ना, तो जा। जे ए एम जैम। सी ए एम कैम। डी ए एम डैम। आर ए एम रैम। वाई ए एम यैम। ओके, तो ऐसे ए, जितने भी ए का साउंड होता है ए, उसको ए बोलते हैं। तो ए एन एन। एन का साउंड नो, सॉरी इसमें इधर मिस्टेक हुआ है, इधर एम लगा है जो कि एम नहीं होना चाहिए, यहाँ होना चाहिए न। ओके, यहाँ क्या होगा? आप ध्यान से देखो ना, एन का साउंड न। ए न एन। ओके, ये रॉन्ग है, तो यहाँ होगा एंड। ओके, ए एन एन। तो एम ए एन एम मा। एम ए एन मैन। सी ए एन कैन। एफ ए एन फैन। आर ए एन रैन। वी ए एन वैन। ओके, अभी इधर क्या है? ए पी ऐप। क्या है? ए पी ऐप। सी ए पी, हाँ सी का साउंड सी का। सी ए पी कैप। एम ए पी मैप। टी ए पी
टैप, GAP गैप, NAP नैप। ओके, ये साउंड आप समझ रहे हो ना, ए का साउंड। अभी AT टी टा होता है तो AT एट, एट। तो सब में आप देखोगे एट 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 एट, सभी में एट लगा हुआ है। तो आप इसको पढ़ोगे RAT, आर का साउंड क्या होता है, र, आर का साउंड रा एट, रैट। CAT कैट, BAT बैट, HAT हैट, MAT मैट। ठीक है, तो आप में आपके बुक में भी ए साउंड का जो दिया होगा उससे आप उस वर्ड को आप पढ़ोगे, रीड करोगे। और हमेशा ए का जो साउंड होता है ए होता है, ए। ओके, जिसमें भी लगेगा ए की तरह ही साउंड होगा उसका। ओके बच्चा, बाय।